वाह वाह वाह, कितना मीठा आइसक्रीम है। बड़ा मजा आ रहा है खाने में इसे। मैं तो पूरा खा जाऊंगा। अरे वाह, वो बिल्ली आइसक्रीम खा रही है और मैं यहाँ पेड़ पर बैठकर पत्ते खा रहा हूँ। अब वो आइसक्रीम मैं खाऊंगा। चलता हूँ उस बिल्ली से आइसक्रीम छीनने। चलता हूँ घर में बैठकर धीरे धीरे मजे लेकर खाऊंगा। अरे रुक, कहाँ जा रहा है तू? चल ये आइसक्रीम मुझे दे दे। नहीं दूंगा। इस आइसक्रीम को मैं दुकान से चुरा कर लाया हूँ। इसे तो मैं ही खाऊंगा। दे दे। नहीं। दे दे। नहीं। नहीं देगा बिल्ला तो छीन लूंगा। ये ले। पकड़ो पकड़ो, बंदर मेरा आइसक्रीम छीन कर ले गया। पकड़ो उसे। वाह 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 वाह, इतना मीठा आइसक्रीम तो मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं खाया। बंदर भाई, मेरा आइसक्रीम मुझे दे दो। मैं बहुत भूखा हूँ। चल हट, जाकर चूहे खा तू और मुझे मीठा मीठा आइसक्रीम खाने दे। दे दो ना, बहुत भूख लगी है। चल भाग, नहीं तो काट लूंगा तुझे। अब मैं क्या खाऊंगा? बहुत तेज भूख लगी है। अरे अरे, वो बिल्ली रो क्यों रही है? लगता है किसी ने पीटा है उसे। चलकर पूछता हूँ। अरे वो बिल्ली, तू इतना रो क्यों रही है? किसी ने पीटा क्या तुझे? नहीं, उस पेड़ पर एक बंदर है। उसने मेरा आइसक्रीम छीन लिया और खा रहा है उसे। क्या? चल मैं तुझे उस बंदर से आइसक्रीम छीन कर दूंगा। देखो वो रहा बंदर, कैसे खा रहा है मेरा आइसक्रीम बैठकर। अरे वो बंदर, चल वो आइसक्रीम इस बिल्ली को दे दे। नहीं दूंगा। क्या कर लेगा बे? ये तो बड़ा ही ढीठ बंदर है। ये ऐसे नहीं मारेगा। रुको, मैं पेड़ पर चढ़कर आइसक्रीम को लाता हूँ। बिल्ली। अरे ये तो पेड़ पर ही चढ़ने लगा। अब बोल बंदर, वो आइसक्रीम देगा कि नहीं? अब इसका इलाज करना पड़ेगा। ये लो, आइसक्रीम लेने गया था और खुद ही उल्टा लटक गया पेड़ से। मम्मी बचाओ। अब क्या करूं? चलता हूँ किसी और को बुला कर लाने। अरे बिल्ली, मुझे यहाँ अकेला छोड़कर मत जा। पकड़ो पकड़ो, मैं यहाँ पर हूँ चिंकी। अरे मुझे कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन मैं तुझे पकड़ लूंगी और जीत जाऊंगी। पहले पकड़ के तो दिखाओ। पकड़ लिया, मैंने चिंटुआ को पकड़ लिया। अरे लेकिन चिंटू, तू इतना पिलपिला कैसे हो गया? जरा आँख से पट्टी हटा कर तो देख। छी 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 छी, गोबर पकड़ लिया। अरे चिंटू और चिंकी, मेरी मदद करो। तू चुप कर, मैंने गोबर पकड़ लिया। अरे तुम्हारा बाबू भी मुसीबत में है। क्या? बताओ क्या हुआ हमारे बाबू को? एक बंदर ने तुम्हारे बाबू को पेड़ से उल्टा लटका दिया है बांधकर, और मेरा आइसक्रीम भी छीन कर खा रहा है कमीना। तो जल्दी लेकर चलो हमें उस बंदर के पास। हाँ, मेरे साथ चलो। अरे तो सच में बंदर ने बाबू को लटका दिया है पेड़ से। चिंटू और चिंकी, मुझे बचाओ, मुझे उतारो पेड़ पर से। रुको, मैं पेड़ पर आकर तुम्हें बचाती हूँ। आना मत, नहीं तो काट लूंगा और पेड़ पर से नीचे गिरा दूंगा। मैं तो आऊंगा, तू कुछ नहीं कर पाएगा। ये तो बड़ा ही ढीठ लड़का है, डर ही नहीं रहा। अरे अब वो बंदर उस लड़के को बहुत पीटेगा। नहीं नहीं, डंडे से मत मारना। ये ले। ये ले, एक और ले। मत मार बंदर, बहुत तेज लग रहा है। और चढ़ेगा पेड़ पर? नहीं नहीं, अब दोबारा नहीं चढ़ूंगा पेड़ पर। अरे क्या कर रहा है चिंटुआ? जल्दी मुझे नीचे उतारना। चुप कर, यहाँ ये बंदर मेरा पिछवाड़ा लाल कर रहा है और तुझे अपनी परी है। बस यही मौका है। चुपके से पेड़ पर चढ़कर बंदर से आइसक्रीम छीनकर भाग जाता हूँ।
छोड़ूंगा नहीं बिल्ली। Looks like there will be a lot of slow balls coming. He is unlucky there and once again hit straight to the fielder. The captain has been good with his field placement. और अपने ओवर की आखिरी गेंद करेंगे नसीम शाह और ये शॉट खेला और यकीनन 6 रन होंगे। Straight up in the air and that's a 6. That was an absolute gift for the batsman and he cashed in. खास रौफ आया गेंदबाजी के लिए। The bowler will have to be extra careful of the line he bowls to this field. और पहली ही गेंद टांगों पे की और ये 6 रन। That's gone high in the air and that's gonna clear the boundary for 6. What good batting that is. Excellent shot making. Here we go. Wonder where the next one is going to fly. That's hit straight to the fielder. There is a fielder at cover. Oh, shot, but only a single. The bowler is bowling from his favorite end. और ये बैक फुट पे जाके पंच किया है और ये That is in the 4 air runs. and in the gap as well. Goes for 4. Oh, that's marvelous. Looks even better in the replay. He seems to have carried his form from the last match. Change in the bowling, pacer being brought back. Fielding team can now have more than 2 fielders outside the inner circle. It's nicely timed. Will only get 1 though. He's calling for 2. They're converting 1s into 2s and 2s into 3s here. That is excellent running. The field has been opened and the batsman should be looking to get those easy singles.
और ये शॉट खेला है सामने They're की तरफ, calling for two. 2 रन होंगे। They're converting ones into twos and